दूसरी निष्ठा है तुलसी निष्ठा। तुलसी धारण करना, तुलसी भगवान को भगवान का तुलसी से अर्चन करना, तुलसी में दीपदान करना, तुलसी में जल का सिंचन करना, तुलसी के बगीचे लगाना, तुलसी की परिक्रमा करना और प्रतिज्ञा पूर्वक तुलसी धारण करना। महाराज जी लिखा है, स्नान काले तु यस्यांगे दृश्यते तुलसी शुभा सर्व तीर्थेषु स्नातम भवति तेन संशया। तुलसी का एक दाना भी स्नान के समय जिसके शरीर पर है और तुलसी को छूकर जब शरीर पर जल पड़ता है तो सारी धरती के तीर्थों में स्नान का पुण्य प्राप्त होता है। सारी धरती के तीर्थों में स्नान का पुण्य प्राप्त होता है। कितनी विलक्षण बात है। तो इस प्रकार से यहां तक कि महाराज जी तुलसी की लकड़ी, सूखी लकड़ी, उससे हवन करने पर तुलसी की लकड़ी की समिधा बना लो और आहुति रोज देते ही महात्मा लोग हवन करते हैं, हवन करो। तो लिखा है एक एक तिल, एक एक जौ, एक एक चावल पर अश्वमेध वाजपेयी आदि यज्ञों का पुण्य प्राप्त होता है। तुलसी के काष्ठ से निर्मित भगवान का नैवेद्य, भगवान को भोग सामग्री, तुलसी की लकड़ी से भगवान की संपूर्ण रसोई बनाई जाए भगवान नाम जप करते हुए, और भगवान को उस नैवेद्य का भोग लगाया जाए तो 1000 वर्ष की तृप्ति भगवान की हो जाती है। फिर मंदिर में 1 सहस्त्र वर्ष तक भी भोग न लगे, कोई न्यूनता हो जाए तो भी ठाकुर जी रुष्ट नहीं होंगे। 1000 वर्ष के लिए तृप्ति हो जाती है। तुलसी के काष्ठ से घिसा हुआ जो चंदन है भगवान के श्रीअंग में लेप करता है, भगवान अपने नित्य धाम में उसे अपना प्रगाढ़ आलिंगन प्रदान करते हैं, उसको अपने धाम का निवास प्रदान करते हैं। तुलसी की सूखी लकड़ी को घी में डुबाकर, थोड़ी रुई लगाकर, उस लकड़ी को प्रज्वलित करके जो दीपदान करता है, एक बार तुलसी सूखे काष्ठ तुलसी की लकड़ी से दीपदान करने पर 60 करोड़ वर्षों तक भगवान के धाम का वास प्राप्त होता है। इतनी महिमा तुलसी की है कि कोई पारावार नहीं। हमने भगवत कृपा से श्री रामानंदीय उपासना दर्पण में तुलसी महात्म्य के अनेक पुराणों से श्लोक संग्रहित करके लिख करके रख दिए एक जगह। इतनी महिमा तुलसी की। या दृष्टा निखिलाग संग समनी स्पृष्टा भपुष्पावनी रोगाणाम अभिवंदिता इंद्रसनी सिक्तांत कत्रासनी प्रत्यासत्ति विधायिनी भगवत कृष्णस्य संरोपिता न्यस्ता तच्चरणे विमुक्ति फलदा तस्यै तुलस्यै नमः। तुलसी की निष्ठा। तुलसी साक्षात भगवान की प्रियतमा है। गोपियों ने कहा, कच्चित तुलसी कल्याणी गोविंद चरण प्रिय।